हेलो दोस्तों, हेलो माय यूट्यूब फैमिली, नमस्ते प्रणाम। कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग बढ़िया होंगे। आप लोगों का हमारे ब्लॉग वीडियो में स्वागत है, वेलकम है। और फ्रेंड, हम अभी खाना बना रहे हैं फ्रेंड, और सोचे बैठे बैठे बोर हो रहे हैं तो थोड़ा ब्लॉग वीडियो बनाते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं हम खाने में क्या क्या बना रहे हैं। चिकन बना रहे हैं और चावल। काफ़ी गर्मी है फ्रेंड, गर्मी से तो क्या बताए। और फ्रेंड, किसको चिकन खाना है प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। कौन कौन खाएगा चिकन चावल। हमने आज चिकन बनाई है, तो जिनको खाना है वो प्लीज़ कमेंट करें, हम पार्सल कर देंगे आप लोगों के लिए। और जा रहे हैं हम थोड़ा लहसुन वसुन सब मैंने पूछ टाइप से। फिर हम जा रहे हैं थोड़ा सा ये वाला मैंने लहसुन जा रहे हैं पीसने। हमारे घर में तो मिक्सी मशीन है नहीं कि हम मिक्सी में पीस लेंगे, जा रहे हैं सिल पर पीसने। तो जिनको जिनको खस्सी का चिकन खाना है तो प्लीज़ कमेंट करें। ओके फ्रेंड, बाय। हम जा रहे हैं अब थोड़ा मसाला पीस ले। ओके फ्रेंड, बाय, टेक केयर।